बंधुगण विभिन्न प्रकार कारण जोगु आपनको थंडा बा कोल्ड भली समस्या भोगिबाको पड़िथाय। एमितिरे आपनको बहुत अधिक कष्ट होइथाय। जदि आपनको अल्प थंडा लगी थाए तेबे आपण निहाती एलोपैथिक मेडिसिन सेवन करुथिबे। किंतु कौन केबे आपण निजर थंडा भली समस्या को ठीक करिबा पाई नेचुरल होम रेमेडी को ट्राई करिसेंती? जदि ट्राई करि नाहंती तेबे आजिर एही भिडियोटी को निश्चय देखंतु। आजिर एही भिडियो रे म आपनको एमिति चमत्कारी होम रेमेडी बनाइबा सिखाइबी जहार सेवन करी आपण निजर थंडा बा कोल्ड भली समस्या को संपूर्ण भाव ठीक करि परिबे। आजिर एही रेमेडी सब को बनाइबा बहुत सहज अटे एवं किछि घरे सामग्री सहायता रे आपण आजिर एही होम रेमेडी सब को बनाई पारिबे। एही समस्त उपचार संपूर्ण नेचुरल बा प्राकृतिक घरे उपचार अटे। एथिरो आपणकर शरीर को कौनसी प्रकार क्षति पहुँचे न थाए। जदि आपण निज शरीर थंडा भली समस्या को प्राकृतिक उपाय ठीक करने को चाहते तेबे वीडियो को शेष जाए निहाती देखंतु। सेथिपाई वीडियो को शेष पर्यंत निश्चय देखंतु। ताहा पूर्व ए वीडियो को गोटे लाइक करंतु एवं आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुवा बेल आइकन को मध्य प्रेस करंतु। आपणकर भयंकर थंडा भली समस्या को ठीक करने पाई आज मैं आपको दुईटी रेमेडी बनाइबा सिखेइबी। दुईटी रेमेडी मध्यरु कौनसी गोटे भी रेमेडीर प्रयोग करी आपण निजर थंडा भली समस्या को दूर करि पारिबे। तेबे चलंतु जानिबा प्रथम रेमेडीटी को आपण केमिति बनाइबे। प्रथम रेमेडीटी को बनाइबा पाई आपनकु प्रथम सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे तुलसी पत्र। बंधुगण तुलसी पत्र प्रायतः समस्तकर बाड़ी घरु सहजरे मिल जाए। आपण प्रथमे किछि तुलसी पत्र नियंतु एवं ताहाकु भल भाबरे परिष्कार करी धोई दियंतु। धोई सारिला परे आपण ताहाकु भल भाबरे बाटी दियंतु। तापर आपण ताहाकु चिपुड़ी एहिपरि रस बाहर करंतु। आजिर एही रेमेडी पाई आपनकु केवल 1 चमच तुलसी पत्र रसर आवश्यकता पड़िबो। हेले गोटिए कथार ध्यान रखिबे जेतेबेले आपण तुलसी पत्र रस बनाउछंती सेतेबेले आपण पानीर प्रयोग आदम करिबेनी। आजिर एही रेमेडीटी को बनाइबा पाई आपनकु केवल 1 चमच तुलसी पत्र रसर आवश्यकता पड़िबो। देखंतु मो तुलसी पत्ररु रस काढ़ी रखिछि। एबे आपनकु एथिपाई द्वितीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे अदा रस। बंधुगण अदा रस को मध्य काढ़िबा बहुत सहज अटे। आपण 1 इंच लंबार गोटे अदा नियंतु एवं ताहाकु भल भाबरे परिष्कार करी प्रथमे धोई दियंतु एवं ताहाकु भल भाबरे बाटी दियंतु। बाटी सारिला परे आपण ताहाकु चिपुड़ी एमिति अदा रस बाहर करंतु। आजिर एही रेमेडी पाई आपनकु केवल 1 चमच अदा रसर आवश्यकता पड़िबो। एबे आपनकु आउ एक सामग्रीर आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे महू। 1 चमच महू आपनकु एथिपाई आवश्यकता पड़िबो। प्रायतः समस्तंकर घरे महू बहुत सहजरे मिल जिवो। 1 चमच महूर प्रयोग आपण आजिर एही रेमेडी रे प्रयोग करंतु। तेबे बंधुगण एही तीनोटी सामग्री सहायता रे आज आमे एही रेमेडी को बनाइबा। जेतिके मात्रा रे मु आपनकु नेबाकु कहिली सेतिके मात्रा रे आपण समस्त सामग्री को नियंतु। अर्थात तुलसी पत्र रस, अदा रस एवं महू प्रत्येक 1 चमच लेखा नियंतु एवं ताहाको भल भाबरे मिक्स करि दियंतु। आपणकर भयंकर थंडा भली समस्या दूर करिबा पाई आजिर एही रेमेडी बनी प्रस्तुत। तेबे चलंतु जानिबा एहार आपण किपरि सेवन करिबे। बंधुगण एहिपरि आपण दिनकु 2 टाइम बनैबाको पड़िबो एवं 2 टाइम आपण एहिपरि बनांतु एवं एहार सेवन करंतु। थरे जदि आपण सकाळ बेला एहार सेवन करूछंती तेबे संध्या बेले आउ थरे बनै एहार सेवन करंतु। दिनकु 2 थर आपण एहाको एहिपरि बनै एहार सेवन करंतु। एहा एक चमत्कारी आयुर्वेदिक घरे उपचार अटे। अनेक लोकंकु अल्प थंडा हेबा द्वारा सेमाने जाई मेडिसिन सेवन करिथांती। किंतु मन रखंतु एलोपैथिक मेडिसिन आपनको जेतिकी फायदा पहुँचाई थाए ताठारु अधिक आपणकर क्षति करिथाए। सेतिपाई सर्वदा प्राकृतिक बा होम रेमेडी को ट्राई करने को चेष्टा करंतु। जदि आपनकु बहुत दिनर थंडा भली समस्या लगी रही किंबा ऋतु परिवर्तन कारणरू किंबा कोनोसी एलर्जी कारणरू जदि आपणकर देहरु थंडा भली समस्या छाड़ू नाही तेबे आजिर एही रेमेडी को निहाती बनै थरे ट्राई करंतु। दिनकु 2 थर आपण एहाकु सेवन करंतु। प्रथम दिनरू आपनको एथिरू फरक देखिबाकु मिलिबो। जदि आपणकर थंडा भली समस्या बहुत दिनरू लागि रही तेबे आपनकु एहा 3 ରୁ 4 दिन कंटिन्यू करबाकु पड़िबो। दिनकु 2 थर लेखा
3 ରୁ 4 दिन आपनको यह कंटिन्यू करने को हेब। देखिबा आपणकर शरीररू थंडा भली समस्या संपूर्ण भाव दूर हो। आज रिमेडीटी संपूर्ण प्राकृतिक घरे उपचार अटे। एथिरो आपणकर शरीर को कौन प्रकार क्षति पहुँची न थाए। बंधुगण क्यों मानकर बाड़ी रे तुलसी पत्र अच्छी से निहाती कमेंट कर जनातु। एवं चलतु जानिबा द्वितीय रिमेडी विषय रे। बंधुगण आपणकर थंडा भली समस्या को ठीक करने द्वितीय रिमेडीटी बनाइबा मध्य बहुत सहज अटे। एथिपाई आपण एक पात्र गैस रे बसातु। एवं आपण सेथिरे 4 कप पानी ढालतु। द्वितीय रिमेडीटी को बनाइबा पाई आपनको प्रथम सामग्रीर आवश्यकता पड़िब ताहा अटे अदा। 1 इंच लंबार गोटे अदा नियंतु बा आपनको एथिपाई 10 ग्राम अदार आवश्यकता पड़िब। 10 ग्राम अदा अर्थात 2 चमच पाखापाखि अदार आपनको एथिपाई आवश्यकता पड़िब। देखंतु मो अदारू भल भाव चोपा काढ़ी देइछि एवं ताहाकू एहिपरि छोट छोट पीस रे काटी देइछि। एबे आपण से अदा खंड को एहा मध्यरे पकई दियंतु। एबे आपनको एथिपाई आवश्यक पड़िब मिश्रीर। एथिपाई आपनको 10 ग्राम मिश्रीर आवश्यकता पड़िब। बास एही दुईटी सामग्रीर प्रयोग करी आज आमे ए रिमेडीटी को बनाइबा। एबे आपण एहाकू भल भाव बॉयल करंतु। आमे एथिपाई 4 कप पानी नेइथिले। 4 कप पानी फुटी फुटी 1 कप हेबा पर्यंत आपण एहाकू गैस रे बसई भल भाव बॉयल करंतु। बंधुगण बहु पुरातन कालरू थंडा भली समस्या को ठीक करने पाई लोक माने कौनसी प्रकार एलोपैथिक मेडिसिन सेवन करुनथिले। सेमाने प्राकृतिक घरेई सामग्री सहायता रे निजर थंडा भली समस्या को ठीक करुथिले। एलोपैथिक मेडिसिन तुरंत सेवन करने बंद करंतु। जदि आपनको थंडा भली समस्या हिउछि तेबे चेष्टा करंतु होम रेमेडी बा नेचुरल रेमेडी सहायता रे निजर थंडा भली समस्या को दूर करने पाई। सेथिरु जदि आपणकर थंडा भली समस्या ठीक न हुए तेबे आपण कौनसी भल डाक्तरंक परामर्श क्रमे एलोपैथिक मेडिसिन सेवन करिपारिबे। किंतु प्रथमे आपण नेचुरल रेमेडी बा होम रेमेडी को निहाती ट्राए करंतु। देखंतु 10 ରୁ 15 मिनिट पानी को भल भाव बॉयल कला परे पानी आमर 1 कप पाखापाखि रही जाइछि। एबे आपण गैस बंद कर दियंतु। एबे आपणकर एही रेमेडी बनी प्रस्तुत। एबे आपण एही रेमेडी को 1 कप को छाणी नियंतु। किंतु ध्यान रखिबे गरम गरम ही आपनको यह छाणीबा को पड़िब। देखंतु एबे आपणकर द्वितीय होम रेमेडीटी बनी प्रस्तुत। एबे जानि नियंतु आपण यार सेवन किपरि करिवे। बंधुगण दिन को 3 थर आपनको एहिपरि बनै यार सेवन करबा को हेबा। दिन को 3 टाइम आपण यार सेवन करंतु। देखिबे आपणकर भयंकर भयंकर पुराना थंडा भली समस्या बा कोल्ड भली समस्या संपूर्ण भाव ठीक हो जिबा। जदि आपनको बहुत दिनरू थंडा भली समस्या लागि रहिछि तेबे केवल 2 दिन एहाकू दिन को 3 थर सेवन करि नियंतु। देखिबे आपणकर थंडा भली समस्या तुरंत ठीक हो जिबा। तेबे देखिले त बंधुगण आपणकर थंडा भली समस्या को ठीक करबा पाई एही प्राकृतिक होम रेमेडी सब को बनाइबा बहुत सहज अटे। आपणकर थंडा बा कोल्ड भली समस्या को ठीक करबा पाई कोनोसी भी एलोपैथिक मेडिसिन सेवन करबा पूर्वरु एही नेचुरल होम रेमेडी सब को ट्राए करंतु। देखिबे आपणकर थंडा भली समस्या 100% भल होई जिबा। तेबे आपनको एही भिडियोटी किपरि लागिला हमको निश्चय कमेंट कर जणांतु एवं भिडियो को गोटे लाइक करंतु। धन्यवाद।